गुजरात राज्य के लोगों को 2 दिन भीषण गर्मी का सामना करना पड़ सकता है, ऐसा अनुमान मौसम विभाग ने जताया है। अभी जो सिनोप्टिक सिचुएशन है, 4 सिस्टम इधर अभी दिख रहा है। जो नॉर्थ ईस्ट राजस्थान, नॉर्थ वेस्ट राजस्थान, 2 साइक्लोनिक सर्कुलेशन है और एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो अरेबियन सी है उसका नॉर्थ ईस्ट गुजरात कोस्ट रीजन में परसिस्ट कर रहा है और एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन मध्य महाराष्ट्र में परसिस्ट कर रहा है। इसके वजह से अभी एक 2 दिन तो ड्राई मौसम जाएगा, डे 1 डे 2, लेकिन थर्ड डे से 7 दिन तक लाइट रेन विथ थंडरस्टॉर्म का संभावनाएं है। इसमें जो जो डिस्ट्रिक्ट आ रहा है, पहला दिन मतलब डे 3 में यह है नर्मदा, तापी, डांग, नवसारी, भालसाद, दमन, दादरा नगर हवेली, ये डिस्ट्रिक्ट डे 3 में बारिश होने का संभावना है विथ लाइट थंडरस्टॉर्म। और जो तापमान रिकॉर्ड, अधिकतम तापमान रिकॉर्ड हुआ है पिछले 24 घंटा में, वो है सुरेंद्र नगर, वो 43.1 डिग्री सेंटीग्रेड है। और अहमदाबाद में जो रिकॉर्ड हुआ है 43 डिग्री सेंटीग्रेड एंड गांधीनगर में 42.7 डिग्री सेंटीग्रेड।